वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आशा करते हैं आप लोग मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। तो आज हम लोग पहुंचे हैं चंडीगढ़ चिड़ियाघर। हमारे सोनू भैया हैं और हम हैं। तो अभी हम लोग आ गए हैं सामने। अब आप लोगों को अंदर का नज़ारा दिखाते हैं। गेट पे आ गए हैं, अभी टिकट लेते हैं। कि टिकट हमारा लगता नहीं है, टिकट हमारा नहीं लगता है। गाड़ी पार्किंग का पैसा लगेगा, जो भी लगेगा। तो अब हम लोग चलते हैं अंदर, आप लोगों को दिखाते हैं आप लोगों को। हाँ चलो, यहाँ चलो, टिकट लेना पड़ेगा। इधर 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 लगाओ, इधर लगाओ, इधर लगाओ, आगे आगे कहीं लगा दो। तो हम लोग गाड़ी यहाँ हो गई पार्क। अब चलते हैं, टिकट लेते हैं। तो गाइस हम लोग टिकट लेकर अब अंदर को एंट्री मारते हैं। और आज यहाँ बहुत सारे स्कूल के बच्चे आए हुए हैं। आप लोगों को हम बच्चों को दिखाते हैं, नज़ारा दिखाते हैं, बैक कैमरे से दिखाते हैं। और ऐसे ही ब्लॉग वीडियो में बने रहिएगा। वीडियो अंत तक देखिए, क्योंकि आज बहुत मजा आने वाला है। हाँ, चीता, बाघ, बिल्ली सब दिखाएंगे। मोटे हाथी दिखाएंगे। ठीक है, देखो बिना हम लोग पैसे का आए हैं और टिकट देखे मिलता है कि नहीं मिलता है। वैसे हमारा टिकट लगता नहीं है, कोई पैसा है नहीं हमारे पास। टिकट हमारा लगा खोज के मोटरसाइकिल पे, कहीं कि हमारा कभी टिकट नहीं लगा है और नहीं लगता है टिकट। आज देखते हैं, क्योंकि जो हमें अंदर एंट्री कराता है वो आज घर पे है। और देखो यहाँ इतने सारे स्कूल के बच्चे आए हुए हैं, इतने सारे। तो आज इन बच्चों के साथ हम लोग भी अंदर जाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों फाइनली हम लोग बिना टिकट के अंदर आ चुके हैं। और रही बात, यहाँ हमारा एक फ़ोन ही काफ़ी होता है, क्योंकि आपका भाई यहाँ काफ़ी 10 साल से रह रहा है यार। 10 साल से रहने का मतलब समझ रहे हैं ना, कुछ तो पहुँच होना चाहिए। बहुत दूर तक है पहुँच। सोनू भाई, बिना टिकट का आज चिड़ियाघर के अंदर आपको एंट्री करने में कैसा लगा? बहुत याद में टिकट के याद बनाने से, बहुत दूर तक बनाने से बहुत फायदा है भाई। देखो जान पहचान कोई पैसा नहीं है, और हम लोग अंदर एंट्री मार चुके हैं चिड़ियाघर में। और आप लोगों को दिखाते हैं, क्या दिखाएं? शेर है, शेर, चीता, भालू सब है भाई। अपन देखते हैं पहले मगरमच्छ देखते हैं, कोकोडाई। पहले कोकोडाई देखते हैं। तो गाइस देख लीजिए, यहाँ है मगरमच्छ। आप लोगों को हम जूम करके दिखाते हैं। ये है छोटा मगरमच्छ, लंबे चोंच वाला। यहाँ छोटा मगरमच्छ था, लंबे चोंच वाला। अब इधर आगे दिखाते हैं, जो आज तक मैंने फिल्मों में देखते आया है वैसा वाला मगरमच्छ, ठीक है। तो दोस्तों इधर भी मगरमच्छ बाहर निकल के धूप में मज़ा ले रहे हैं। धूप तो पड़ नहीं रही है, क्योंकि पानी में है ठंडी और इनकी फटी पड़ी है। ठंड से हालत ख़राब हुआ है। तो देखो कहाँ बाहर बैठे हैं, लेकिन इनका पत्थर जैसा है शरीर यार, पत्थर जैसा है। दिखाते हैं हम आप लोगों को। तो दोस्तों ये देखिए मगरमच्छ, यही वाला मगरमच्छ मैं फिल्मों में देखते आया हूँ। ये ऐसे लगते हैं जैसे सीमेंट का, लेकिन ये हैं ओरिजिनल, सारे जिंदा हैं। इसको देखो पीठ पे खून निकल रहा है। कावे ये मरा पड़ा है, कावे मुँह बाहर रखा है। नहीं नहीं, मरा तो नहीं है। ये देखिए, माय गॉड, इनके दांत देखिए। हम आपको इनके दांत दिखा रहे हैं, कितना खतरनाक है जी। ये देखिए, ये मुँह बाकर ऐसे लेटा हुआ है। कतई अद्भुत है ये। आप लोगों को आगे दिखाते हैं, और भी है कुछ, बहुत कुछ है भाई साहब। आप यहाँ चिड़ियाघर में चलते चलते थक जाओगे, ख़त्म नहीं होगा। आज तक मैं खुद ही पूरा चिड़ियाघर नहीं घूम पाया हूँ, ठीक है। तो चलो चलते हैं, आप लोगों को हम अब शेर दिखाते हैं। शेर कहाँ है मैं? ऐसा ही ब्लॉग वीडियो में बने रहिए, मजा आने वाला है। अंत तक जरूर देखिएगा। बोलो सुन भैया, अंत तक देखिएगा। ये वीडियो वायरल करना है, 500 लाइक चाहिए इस वीडियो पर। लाइक देते रहिए, शेयर करते रहिए। तो गाइस हम लोगों को एक टाइगर दिखा, और वो भी बेचारा सोया हुआ है। आप लोगों को हम जूम करके दिखाते हैं। देखो देखो, एक टाइगर वहाँ सोया हुआ है। क्या करे, ठंड बहुत है, बेचारा धूप में मज़ा ले रहा है। चलो आगे चलते हैं, हिप्पो देखते हैं, और उसके बाद हम लोग हिप्पो चलते हैं देखने। तो गाइस हम लोग चिड़ियाघर घूम के वापस बाहर आ चुके हैं। बाहर नहीं मतलब अंदर ही हैं, लेकिन अब बाहर निकलने वाले हैं थोड़ी देर में। और यहाँ देखिए स्कूल के बच्चे आए हुए हैं बहुत सारे, और अपना फ़ोटो सेल्फी ले रहे हैं। और इधर भी सारे बच्चे हैं। और ये है इसका गेट जो बाहर होते हैं। और
यहाँ इसका नाम लिखा हुआ है कि ये चीज़ है यहाँ पे। वेलकम टू चंडीगढ़। चंडीगढ़ नहीं, जुहू लिखा हुआ है, वेलकम टू जुहू, पता नहीं क्या जुहू। तो चलो चलते हैं बाहर, अब वाटरफॉल दिखाते हैं आप लोगों को। क्यों कहाँ लिखा हुआ? चंडीगढ़ लिखा हुआ। चंडीगढ़ नहीं है भाई, इसका चिड़िया का नाम, चिड़ियाघर का नाम है ये। देखो यहाँ लिखा होगा, देखो छतरा चिड़ियाघर, पता नहीं क्या है क्या लिखा था ये तो ऐसा ही है इसका। देखो वो लिखा हुआ जुहू, ये CHA पता, मुझे इतना इंग्लिश नहीं आती भाई साहब। तो ये देखिए वाटरफॉल मेरा चल रहा है इधर।